Hello students, welcome to IIE. In this session we are going to discuss about the exponential Fourier series. So far we have seen two types of Fourier series. First one was the trigonometric Fourier series. Then we have converted that trigonometric Fourier series into a cosine Fourier series. Now we are going to convert that cosine Fourier series into an exponential Fourier series. So let us see how to convert the Fourier series into exponential form, which is called as exponential Fourier series, which will be very, very important for your semester examination, because very frequently there are some questions are coming from this exponential Fourier series. So let us see what is the exponential Fourier series. So far we have seen that xt can be written as exponential in a trigonometric Fourier series, that is a0 summation n is equals to 1 to infinite, and in the bracket there is an cos n omega 0 nt plus bn sin omega 0 nt, this one. So this was the trigonometric Fourier series. Hopefully you have remembered that. So after that, what we have done, we have converted this trigonometric Fourier series into a cosine Fourier series. Now ye cosine Fourier series humne pichle wale video mein, just before this video, we have seen how to convert this trigonometric Fourier series into a cosine Fourier series. Now अब हम लोग ये कोसाइन फूरियर सीरीज को, ये वाला मेरा है कोसाइन फूरियर सीरीज, सो दिस इज अ कोसाइन फूरियर सीरीज. नाउ ये कोसाइन फूरियर सीरीज को मुझे एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लाना है. सो एक्सपोनेंशियल फॉर्म में जब भी मुझे कोई, यहाँ पे कौन सा टर्म है, कॉस टर्म है. सो कॉस टर्म को जब एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लाना है, तो यू हैव टू यूज अ वेल नोन फॉर्मूला इज देयर, दैट इज कॉस थीटा इज इक्वल्स टू ई टू द पावर जे थीटा प्लस e to the power minus j theta divided by 2. ये वाले formula we know that. So we'll use this formula. यहाँ पे सिर्फ क्या है, यहाँ पे आपका जो theta है, आपका theta कौन सा है, ये वाला आपका theta है. So this is now theta. We have to break this cos theta into this formula. ये वाले formula में. So क्या होगा, an cos omega 0 nt plus theta n, which is equals to, ये वाला मेरा theta है. Now इसी को मुझे ये वाले formula में ले जाना है, e to the power j theta where theta is this one, and e to the power minus j theta where theta is this one divided by 2. So that means ये जो term है, this term will be replaced by this term. So we have replaced that. तो ये वाला 2 यहाँ पे by 2 आएंगे, उस by 2 को मैंने n by 2 कर दिया. Okay, ये वाले 2 आपका यहाँ पे आ गया, और e to the power j theta total theta, e to the power minus j total theta. So now यहाँ पे a0 जैसा है वैसा ही होंगे, plus sign जैसा है summation. अब क्या किया मैंने, e to the power j something plus by something. So इसको मैं break कर सकता हूँ, e to the power j this one into e to the power j this one. So मैंने break कर दिया इसको. Okay, प्लस साइन को मैं मल्टीप्लाई करके लिख सकता हूँ. सिमिलरली ये वाले टर्म को भी मैं ऐसे लिख सकता हूँ, ई टू दी पावर माइनस जे ऑफ ओमेगा जीरो एन टी प्रोडक्ट ऑफ ई टू दी पावर माइनस जे ऑफ थीटा एन, ऐसे लिख सकता हूँ. नाउ व्हाट विल डू, विल टेक ये जो टर्म है, सॉरी ये वाला जो टर्म है, इस टर्म को मैं यूज करूंगा ऐसे, ये दोनों को एक साथ लिखूंगा. सिमिलरली यहाँ पे भी मुझे एक ए एन बाई टू आना चाहिए, बिकॉज दिस ए एन बाई टू विल बी मल्टीप्लाइड बाई दिस टू ऑल्सो. सो दैट मीन्स यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हुआ था, जो मुझे यहाँ पे ए एन बाई टू आया था, बिकॉज दिस ए एन बाई टू विल बी मल्टीप्लाइड बाई दिस, दिस ए एन बाई टू विल बी मल्टीप्लाइड बाई दिस. सो अब ए एन बाई टू के साथ मैं इस वाला पार्ट देखूंगा, और इस ए एन बाई टू के साथ मैं इस वाले पार्ट को रखूंगा. सो दैट मीन्स देखिए मैंने क्या किया, e to the power j of theta n को एक साथ लिखा मैंने. सो दैट मीन्स यहाँ पे मैंने e to the power j theta n और n by 2 को एक साथ रखा, और e to the power j omega 0 nt को मैं एक साथ. सिमिलरली ये वाले टर्म
और ए एन बाई टू टर्म को दोनों को एक साथ रखना है। सो दोनों को एक साथ रखा, सिर्फ मैंने किया क्या, ए वाले माइनस साइन को माइनस थीटा एन करके लिखा, सो माइनस थीटा एन करके लिखा। सिमिलरली ई टू दी पावर, यहां पे जो माइनस साइन था इसको मैंने माइनस एन कर दिया, तो माइनस जे माइनस एन ओमेगा जीरो टी। तो अब देखो ये जो मेरा समेशन है, दोनों समेशन है यहाँ पे, पहला वाला समेशन दूसरा वाला समेशन। अब मैं क्या करने वाला हूं कि ये जो मेरा सेकेंड समेशन है, इस सेकेंड समेशन में मुझे k इक्वल्स टू, देखिए k क्या किया मैंने, n इक्वल्स टू माइनस k, सो n इक्वल्स टू माइनस k पुट किया मैंने। सो n इक्वल्स टू अगर माइनस k पुट करूंगा तो क्या होगा, a जीरो जैसा है, फर्स्ट समेशन जैसा है वैसा ही रहेंगे, सिर्फ सेकेंड वाले समेशन में यहां पे मेरा n की जगह पे माइनस k आ जाएंगे, दैट मीन्स k इक्वल्स टू माइनस वन। सो यहां पे देखिए k इक्वल्स टू माइनस वन। सिमिलरली n इक्वल्स टू इन्फाइनाइट, सो इफ आई पुट n इक्वल्स टू माइनस k, सो इट विल बी k इक्वल्स टू माइनस इन्फाइनाइट, सो k इक्वल्स टू माइनस इन्फाइनाइट। सो यहां पे था मेरा ए एन, तो यहां पे a ऑफ k बाई टू e टू द पावर j, और यहां पे क्या था माइनस थीटा एन, माइनस थीटा एन, सो माइनस थीटा एन को मैंने लिखा थीटा के। सिमिलरली ई टू दी पावर जे, और यहां पे क्या था माइनस एन, यहां पे माइनस एन था, तो ई टू दी पावर जे माइनस एन के प्लेस में के होना चाहिए बिकॉज एन इक्वल्स टू के, सो जे के ओमेगा जीरो टी। अब लेट अस डिफाइन दैट ये जो मेरा ए जीरो वैल्यू है, इस ए जीरो वैल्यू को मैंने लिखा सी जीरो, आई हैव टेकन अ न्यू कॉन्स्टेंट सी जीरो, एंड दिस थिंग ये वाला पार्ट ए एन ई टू दी पावर जे थीटा एन, ए एन बाई टू ई टू दी पावर जे थीटा एन, इसको मैंने डिफाइन किया सी एन बोल के, तो यहां पर भी है यहां पर भी है, सो दैट मीन्स आई कैन राइट ये वाला जो टर्म है ए जीरो जैसा है वैसा ही रहेंगे। अब n इक्वल्स टू वन टू इन्फाइनाइट n बाई टू ई टू दी पावर जे थीटा एन, ये वाला क्या है, दिस इज नथिंग बट दिस सी एन। अब ये जो k वैल्यू है, इस k को मैंने फिर से यहां पे n लिखा, लिखने के बाद आपका ये वाला टर्म आएगा, सो यहां पे आपका सी एन हुआ, दोनों सेम टर्म आ गए। तो अब देखो यहां से ये जो पहला समेशन है, पहला समेशन में क्या हो रहा है n इक्वल्स टू वन टू इन्फाइनाइट, दूसरी वाली समेशन में क्या हो रहा है माइनस वन से लेकर माइनस इन्फाइनाइट, बीच में एन इक्वल्स टू जीरो आपको चाहिए, तो एन इक्वल्स टू जीरो के लिए क्या होगा, ये ए वाला टर्म आपका एन इक्वल्स टू जीरो देंगे। एक्चुअली दिस टर्म गिव्स द एन इक्वल्स टू जीरो वाला टर्म, क्योंकि एन इक्वल्स टू अगर जीरो पुट करेंगे तो यहां पे ए जीरो बाई टू आ जाएगा, ई टू दी पावर जे यहां पे जीरो आ जाएंगे, यहां पे भी जीरो आ जाएंगे, तो अल्टीमेटली सिर्फ एन बाई ए जीरो बाई टू रहेगा, जिसको मैंने ए जीरो बोल के लिखा यहां पे। So that means I can sum up this total summation, ये वाले जो total summation है, इस total summation को मैं एक summation के अंदर लिख सकता हूं। कैसे, ये a0 वाला term जो है ये किस लिए आया था, ये n equals to zero के लिए, और यहां से यहां पहले वाले summation में n equals to one से लेकर infinite तक है, और दूसरी वाले summation पे मेरा n equals to minus one से लेकर minus infinite तक है, और n इक्वल्स टू जीरो वाला टर्म यहां पे है। सो ये तीनों टर्म को मैं एक साथ लिख सकता हूं कि n इक्वल्स टू माइनस इन्फाइनाइट से लेकर प्लस इन्फाइनाइट तक, और ये जो टर्म था n बाई टू ई टू दी पावर जे थीटा एन, n बाई टू ई टू दी पावर जे थीटा एन, व्हिच इज नथिंग बट दिस सी एन, सो ये वाला मेरा सी एन हुआ, और ई टू दी पावर जे ओमेगा जीरो एन टी, तो ई टू दी पावर जे एन ओमेगा जीरो एन टी। सो दिस फॉर्म ऑफ रिप्रेजेंटेशन, ये किसका रिप्रेजेंटेशन है, इसी इक्वेशन का रिप्रेजेंटेशन है। सो ये वाले इक्वेशन को मैं ऐसे लिख सकता हूं, और इस इक्वेशन को ये मैथमेटिक्स करके मैं ऐसे लिख सकता हूं। ये जो रिप्रेजेंटेशन है, इसी रिप्रेजेंटेशन को बोलते हैं एक्सपोनेंशियल फूरियर सीरीज, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एक्सपोनेंशियल फूरियर सीरीज। आई एम पुटिंग अ स्टार हियर बिकॉज दिस इज वेरी मच फेवरेट क्वेश्चन फॉर द एग्जामिनर इन द सेमिस्टर क्वेश्चन। सो सेमिस्टर में आपको ये वाला क्वेश्चंस बहुत बार आया हुआ है कि xt कोई एक सिग्नल आपको दे देंगे और बोलेंगे रिप्रेजेंट द सिग्नल इनटू एन एक्सपोनेंशियल फूरियर सीरीज, तो आपको ये वाले फॉर्मूला याद होना चाहिए जहां पे cn का वैल्यू क्या है, cn इज नथिंग बट n बाई टू ई टू दी पावर जे थीटा एन। सो राइट नाउ व्हाट वी कैन से दैट इफ वी राइट द एक्सपोनेंशियल फूरियर सीरीज xt, इट विल बी समेशन
एन इक्वल्स टू माइनस इन्फानाइट से लेकर प्लस इन्फानाइट एक कोएफिशिएंट कांस्टेंट दैट इज सी एन, सी एन इज द एक्सपोनेंशियल फूरियर सीरीज कांस्टेंट, और इसके साथ आपका आएगा एक्सपोनेंशियल ई टू द पावर जे एन ओमेगा जीरो टी. सो दिस विल गिव अस द एक्सपोनेंशियल फूरियर सीरीज फॉर्म ऑफ एनी पीरियडिक सिग्नल वेयर सी एन इज द फूरियर सीरीज कोएफिशिएंट, इट हैज अ पर्टिकुलर वैल्यू. कभी कभी सेमिस्टर एग्जामिनेशन में ये वाला डेरिवेशन भी आपको दे देते हैं क्वेश्चन पे. देन यू हैव टू डू द डेरिवेशन इन दिस पैटर्न. यहां से लेकर आपको यहां तक करना है, इसके बाद आपको सी एन का वैल्यू भी ढूंढना है. सो लेट अस फाइंड हाउ टू फाइंड द वैल्यू ऑफ सी एन. सो ये वाला था मेरा एक्सपोनेंशियल फूरियर सीरीज. सो एक्सपोनेंशियल फूरियर सीरीज में मुझे क्या ढूंढना है, अभी सी एन का वैल्यू ढूंढना है. तो सी एन का वैल्यू अगर ढूंढना है तो सी एन वॉज द फूरियर सीरीज कोएफिशिएंट. तो सी एन का वैल्यू ढूंढने के लिए आपको ये जो सारे पूरे इक्वेशन है, ये पूरे इक्वेशन को आप क्या कीजिए, यहाँ पे आ जाइए, मल्टीप्लाई बाय ई टू द पावर माइनस जे के ओमेगा जीरो टी. मतलब वो इक्वेशन को लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों में आप इससे मल्टीप्लाई कीजिए. तो इससे मल्टीप्लाई करने के बाद दोनों साइड में आपको इंटीग्रेट करना पड़ेगा फॉर द ओवर द टाइम पीरियड. सो दैट मींस ये एक्स टी के साथ ये वाले फंक्शन आपका मल्टीप्लाई हो जाएंगे, एक्स टी के साथ ये वाला फंक्शन मल्टीप्लाई हुआ और ओवर द टाइम पीरियड आपका इंटीग्रेट हुआ. सिमिलरली ये समीशन वाले वैल्यू के साथ आपका ई टू द पावर माइनस जे ओमेगा जीरो जे के ओमेगा जीरो टी मल्टीप्लाई हो जाएंगे और मल्टीप्लाई होने के बाद आपका इंटीग्रेशन हुआ ये वाला इक्वेशन. अब क्या कीजिए, ये जो समेशन है ये तो कांस्टेंट है, समेशन सी एन, दिस समेशन सी एन को आप बाहर लेकर आ सकते हैं. तो मैंने बाहर लेकर आया और ये वाला आएंगे टी जीरो से लेकर टी जीरो प्लस कैपिटल टी, मतलब ओवर द टाइम पीरियड इंटीग्रेट हो रहा है, और e टू द पावर जे एन ओमेगा जीरो टी ये वाला और ये वाले टर्म रह जाएंगे. नाउ वी हैव टू यूज इंटीग्रेशन आइडेंटिटी. इंटीग्रेशन आइडेंटिटी क्या है कि If you look at this integration, ये वाला integration के focus कीजिए, इस integration का value में अगर मेरा k not equals to n होता है, यहाँ पे k है, यहाँ पे n है, if k is not equals to n, then the value of this integration will be zero. This comes from the integration property. सिमिलरली अनदर आइडेंटिटी है और एक है कि इफ के वैल्यू इज इक्वल्स टू एन देन व्हाट विल हैपन. इफ के वैल्यू इज इक्वल्स टू एन देन द इंटीग्रेशन ऑफ दिस विल कम आउट टू बी कैपिटल टी. कैपिटल टी आपका आ जाएगा, ये वाला जो कैपिटल टी टाइम पीरियड ये आएंगे. सो दैट मीन्स अगर मेरा के, देखिए यहाँ पे एन है के है, सो दोनों पॉसिबिलिटी हो सकता है कि एन इज नॉट इक्वल्स टू के एंड के इज इक्वल्स टू एन. सो अगर दोनों नॉट इक्वल्स टू होते हैं तो इसका समेशन, इसका इंटीग्रेशन जीरो हो जाएगा. ठीक है, अब कि अगर के इक्वल्स टू एन हो जाते हैं तो ये सारे पूरे इंटीग्रेशन का वैल्यू आपका टी हो जाएंगे. सो दैट मीन्स इफ आई कैन राइट दिस समेशन एज समेशन, यहां पे देखिए ध्यान से देखना कि यहां पे मेरा माइनस इन्फानाइट से लेकर प्लस इन्फानाइट तक था और ये वाला वैल्यू सी एन था. अभी एन इक्वल्स टू के है तो इसको मैं लिख सकता हूं सी के, ओके, और इस इंटीग्रेशन का वैल्यू हो जाएंगे कैपिटल टी बिकॉज ये वाले कंडीशन के लिए.
और लेफ्ट हैंड साइड पे क्या है, लेफ्ट हैंड साइड पे आपका है टी जीरो से लेकर टी जीरो प्लस कैपिटल टी, और यहां पे है एक्स टी, और ई टू दी पावर माइनस जे के ओमेगा जीरो टी इंटू डी टी। अब इस इंटीग्रेशन से, ये वाले इक्वेशन से मैं क्या लिख सकता हूं, मैं सी के का वैल्यू निकाल सकता हूं, आई कैन फाइंड द वैल्यू ऑफ सी के, ये वाला सी के। सो के जी जो है वही तो मेरा एन है बिकॉज दिस कंडीशन। सो दैट मीन्स फ्रॉम दिस इक्वेशन वी कैन राइट द इक्वेशन लाइक दिस कि समेशन एन इज इक्वल्स टू इन्फाइनाइट, यहां पे तो एन नहीं होगा क्योंकि एन इक्वल्स टू के मैंने पुट किया था, तो यहां पे आपका के आ जाएंगे। सो देखिए अभी मैं क्या कर रहा हूं, सी के का के इक्वल्स टू एन मतलब के इक्वल्स टू एन पुट कर सकता हूं फिर से, जो मैंने एन इक्वल्स टू के किया था उसको मैंने फिर से के इक्वल्स टू एन कर रहा हूं। सो दैट मीन्स यहां पे होंगे एन इक्वल्स टू माइनस इन्फाइनाइट टू प्लस इन्फाइनाइट, और यहां पे आ जाएगा आपका सी एन मल्टीप्लाइड बाय कैपिटल टी इंटीग्रेशन टी जीरो से लेकर टी जीरो प्लस कैपिटल टी एक्स टी ई टू दी पावर माइनस जे एन ओमेगा जीरो टी इंटू डी टी। बिकॉज ये जो के है यहां पे मैं के इक्वल्स टू एन लिख सकता हूं बिकॉज दिस कंडीशन। नाउ अब इस इक्वेशन पे फोकस कीजिए, ध्यान से देखिए कि सी एन का वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं। तो सी एन कैन बी रिटन एज, ये वाले टी को नीचे लिख सकता हूं राइट हैंड साइड पे, सो वन बाई टी इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन टी जीरो से लेकर टी जीरो प्लस कैपिटल टी, और यहां पे आएंगे आपका एक्स टी ई टू दी पावर माइनस जे एन ओमेगा जीरो टी इंटू डी टी। सो वी हैव गॉट द वैल्यू ऑफ सी एन। सी एन का वैल्यू क्या होगा, ये जो मेरा सी एन है इस सी एन का वैल्यू आपके पास ये वाले आएंगे। सो दिस इज द वैल्यू ऑफ सी एन, और एक्सपोनेंशियल फूरियर सीरीज कौन सा है, दिस इज द एक्सपोनेंशियल फूरियर सीरीज। सो फॉर योर सेमिस्टर एग्जामिनेशन यू हैव टू रिमेंबर दिस इक्वेशन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, स्पेशली फॉर द डब्ल्यू बी मैकआउट सेमिस्टर क्वेश्चन एंड दिस वन। मैकआउट में तो बहुत बार ये आ चुका है कि ये डेरिवेशन आ चुका है, जो मैंने पहले भी किया था, इससे पहले किया था, और ये वाला डेरिवेशन। सो यू हैव टू रिमेंबर दिस टू फॉर्मूलाज, and these two formula will give the exponential Fourier series of any periodic signal. So ये मेरा Fourier series है। अब if you remember one important thing to note, that if you remember the definition of the Fourier series, मैंने क्या बोला था पहले, Fourier series is a method by which we can express any periodic signal as linear combination of harmonically associated sinusoidals और कॉम्प्लेक्स एक्सपोनेंशियल, ये मैंने बोला था, दिस वॉज द डेफिनेशन ऑफ द फूरियर सीरीज। सो साइनुसॉइडल में लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ हार्मोनिकली एसोसिएटेड साइनुसॉइडल्स, ये तो हमने देखा था ट्राइगोनोमेट्रिक फूरियर सीरीज में। अब मैं ये भी बोला था कि इट वॉज अ हार्मोनिकली एसोसिएटेड एक्सपोनेंशियल्स ऑल्सो, और ये वाले लाइन प्रूव होता है यहां पे कि एक्स टी को मैं देखिए हार्मोनिकली एसोसिएटेड डिफरेंट कॉम्प्लेक्स एक्सपोनेंशियल के हिसाब से लिख सकता हूं। कैसे, कि ये वाले इक्वेशन से मैं डायरेक्ट लिख सकता हूं कि एक्स टी कैन बी रिटन एज, सपोज इफ आई पुट एन इक्वल्स टू जीरो, सो इट विल कम आउट टू बी सी जीरो ई टू द पावर जे जीरो ओमेगा जीरो टी, ये आ जाएंगे। नेक्स्ट वाले टर्म सी वन एन इक्वल्स टू वन के लिए क्या आएगा, सो एन इक्वल्स टू वन के लिए मैं लिख सकता हूं ई टू दी पावर जे वन ओमेगा जीरो टी। सिमिलरली सी इक्वल्स एन इक्वल्स टू टू के लिए आएगा ई टू दी पावर
जे टू ओमेगा जीरो टी। सिमिलरली मैं लिख सकता हूँ सी थ्री ई टू द पावर जे थ्री ओमेगा जीरो टी प्लस सी फोर ई टू द पावर जे फोर ओमेगा जीरो टी डॉट डॉट, ऐसे लिख सकता हूँ। सो कॉम्प्लेक्स एक्सपोनेंशियल के लीनियर कॉम्बिनेशन में लिख सकता हूँ। और एक चीज यहाँ पे तो माइनस वैल्यू भी अवेलेबल है, एन इक्वल्स टू माइनस वैल्यू भी अवेलेबल है। सो दैट मीन्स सी जीरो के पहले ये भी आएगा सी माइनस वन ई टू दी पावर माइनस जे वन ओमेगा जीरो टी प्लस यहां पे क्या आएंगे सी ऑफ माइनस टू ई टू दी पावर माइनस जे टू ओमेगा जीरो टी डॉट डॉट। सो दैट मीन्स ये पूरा मेरा एक्स टी का रिप्रेजेंटेशन है यूजिंग द लिनियर कॉम्बिनेशन ऑफ हार्मोनिकली एसोसिएटेड एक्सपोनेंशियल फूरियर सीरीज। अब हार्मोनिकली एसोसिएटेड क्यों है भाई? हार्मोनिकली एसोसिएटेड इसीलिए है कि यहां पे देखिए ई टू दी पावर जे ओमेगा जीरो टी ई टू दी पावर जे ओमेगा जीरो टी ये वाला टर्म। सो दिस इज द फंडामेंटल, ये जो ओमेगा जीरो टी है, ये वाला जो ओमेगा जीरो टी है ये तो वन है। सो ओमेगा जीरो जो है, दिस ओमेगा जीरो इज द फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, ये मेरा फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है। तो टू ओमेगा जीरो क्या होगा? दिस इज द हार्मोनिक फ्रीक्वेंसी। सिमिलरली थ्री ओमेगा जीरो हार्मोनिक फ्रीक्वेंसी, फोर ओमेगा जीरो हार्मोनिक फ्रीक्वेंसी। सिमिलरली यहां पे भी देखिए माइनस ओमेगा जीरो हार्मोनिकली एसोसिएटेड, माइनस टू ओमेगा जीरो हार्मोनिकली एसोसिएटेड। सो ऑल दीज आर हार्मोनिकली एसोसिएटेड। सो ये मेरा फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी और द फर्स्ट हार्मोनिक, ये मेरा सेकेंड हार्मोनिक, ये मेरा थर्ड हार्मोनिक, ये मेरा फोर्थ हार्मोनिक। सो ऑल दीज कॉम्प्लेक्स एक्सपोनेंशियल्स आर हार्मोनिकली एसोसिएटेड विद दिस फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। दैट्स व्हाई द definition has been given as the linear combination of harmonically associated complex exponential. इसीलिए मैंने बोला था। So you can feel why we have stated this linear combination harmonically associated complex exponential. जब मैंने definition बोला था तब आपको मैंने बोला था कि एक complex exponential के बारे में हम लोग discussions बाद में करेंगे। So पहले हम लोग discuss किया, क्या की discuss किया? Trigonometric Fourier series, जहां पे मैंने देखा हार्मोनिकली एसोसिएटेड साइनोसॉइडल के रूप में कोई भी पीरियडिक सिग्नल को मैं एक्सप्रेस कर सकता हूँ। उसके बाद मैंने क्या किया हम लोगों ने कि ये जो एक ट्राइगोनोमेट्रिक फूरियर सीरीज था, उस ट्राइगोनोमेट्रिक फूरियर सीरीज को हमने कोसाइन रिप्रेजेंटेशन किया और उसको बोला कि उसका नाम है कोसाइन फूरियर सीरीज। फिर कोसाइन रिप्रेजेंटेशन को फिर से मैथमेटिकल मैनिपुलेशन करके हमने यहाँ पे कॉम्प्लेक्स फूरियर सीरीज एक्सपोनेंशियल फूरियर सीरीज में कन्वर्ट किया टू प्रूव दैट एनी सिग्नल और एनी पीरियडिक सिग्नल कैन बी रिप्रेजेंटेड एज द लिनियर कॉम्बिनेशन ऑफ हार्मोनिकली एसोसिएटेड कॉम्प्लेक्स फूरियर सीरीज कॉम्प्लेक्स एक्सपोनेंशियल ऑल्सो। सो दिस इज द रिप्रेजेंटेशन ऑफ एक्सपोनेंशियल फूरियर सीरीज। होपफुली यू हैव अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट बिहाइंड दिस रिप्रेजेंटेशन ऑफ फूरियर सीरीज एंड थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग द वीडियो।